हेलो गाइस, आपका स्वागत है इस एवन गेमर। प्लीज सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। तो गाइस चलते हैं हम लोग आज घूमने। चलते हैं घूमने हम लोग, तो देखते हैं क्या कहाँ घूमने चल रहे हैं। तो चलते हैं हम लोग घूमने। तो गाइस हम लोग चल रहे हैं घूमने। अरे पुलिस, अरे भाई पुलिस को टक्कर लग गई। अब तो भाई जेल जाना पड़ेगा। अरे भागो भागो। अरे भाई डेड स्टैंड आ रहा है वाइट। पहली बार देखी होगी आपने। भाई ये तुम्हें पकड़ लेगी। आप मीटर देखो अपना। 200 क्रॉस कर गई लो। अरे रोके ली, 200 क्रॉस करने वाली थी। अरे यहाँ से डाल, यहाँ से डाल, लेकिन यहाँ से डाल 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 डाल, कुछ नहीं पकड़ पाएगी। तो फाइनली गैस पुलिस का पीछे छूट चुका है हम लोगों से। तो हम लोग चलते हैं, इसकी स्पीड भगा दें। तो चल रहे हैं, 200 क्रॉस कर गई, 240 तक पहुंच गई थी। अरे भाई तू तो बहुत सीधा बन गया, अब तो वैसे बहुत गाड़ी लगाता था। तो गैस हम लोग चल रहे हैं, हम लोग सीधे हम लोग अब घूमने हैं। देखते हैं कितनी भागती है गाड़ी, मतलब भगा नहीं रहे हम लोग अभी। बस देखते हैं कितनी भागती है। तो फाइनली गाइस 238 तक मैंने चला लिया। नहीं देखो, 267 तक ले गया, फिर नहीं आगे मोड़ आ गई इतना, इसलिए अभी स्टैंड भी करेंगे थोड़े बहुत। वीडियो देख के जरूर जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। ओके गाइस। अरे भाई, अरे अरे आराम से, सिंगल रोड है भाई, डबल नहीं। अरे अरे आराम से कहाँ डाल दी क्लास में। भाई देखो देखो भाई, वो मट्टी नहीं जला रहा, मिट्टी नहीं जला रहा भाई, वो देखो। इस गेम का नाम कमेंट में बताइए कौन सा है, और नहीं बता तो कमेंट में बताऊंगा मैं। तो भाई चलते हैं अब हम लोग। एक पुल है उस पर चल रहे हैं, वो गाड़ी देखते हैं ओवर ब्रिज चढ़ पाते नहीं चढ़ पाती है। आज तो चढ़ी नहीं चाहिए पुल। भाई चढ़ गई। हाँ भाई चढ़ गई। आज तो नहीं चढ़ पाई थी, तो दोबारा कोशिश करते हैं, गिरे ना आपकी बार। तो चलते हैं, बैठ देखें पुलिस पुलिस तो नहीं है, वरना पकड़ जाए कहीं। अरे स्टैंड लगा, पुलिस आ गई भाई, जेल काटनी पड़ेगी 10 साल की। ट्रक वाले के ऊपर लॉन्च हुआ था अभी तो चलते हैं हम लोग स्टैंड करने। आराम से भाई, आराम से। उधर मतलब स्टैंड करने क्या मतलब, जी करेंगे, ऊपर पुल पे चढ़ेंगे भाई। पहली बार चढ़ाओ भाई, मैं क्या बताऊँ मैं। मतलब सिस्टम बना रखा है, सिस्टम से है। अरे भाई यहाँ से मोड़। अरे मोड़ ले, पुलिस पड़ गई थी पागल है कि तू। अरे मोड़ ले। अरे भाई मैं गिर पड़ा। अरे अरे भाग भाग भाग, पुलिस वाली भाग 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 भाग। पुलिस वाली भाग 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 भाग, अरे भागते हुए आप नहीं पकड़ पाएंगे, आप दम नहीं है पुलिस को पकड़ने की। देखते हैं थोड़ा आपको जाती कि नहीं जाती। भाई प्यारी सड़ी भाई, तब मैं तावली गलती कर दी तार के। और चढ़ो ही भाई, अरे चलते। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो 2 3 दिन में डली जाएगी भाई, डली जाएगी।